पीयूष गोट फार्म से। मेरा नाम है पारसमल चावला। गांव पी अजमेर के पास में पुष्कर से 13 किलोमीटर पड़ता है। पीयूष गोट फार्म। अच्छा, यहाँ का एड्रेस मैं लिंक में डाल दूंगा यूट्यूब के। जी बिल्कुल डालो। आप बताइए, बकरी आपके पास बकरे कौन कौन से मिलते हैं? सिरोही नस्ल है हमारे पास। सिरोही, सोजत, तोतापुरी, बित्तर, चारों क्वालिटी हमारे पास अभी है। बकरे बकरियां सब मिल जाते हैं सब आपके पास? मिलती है, बकरा बकरी, छोटे बड़े सब। आप 12 माह डील करते हैं? 12 माह का ही काम है आपका? बिल्कुल यही काम है हमारा। लगभग आपके पास कितने जानवर होते हैं एक टाइम पे? अब अभी मेरे पास यानी कि लगभग 400-500 नंग खड़े हैं। ठीक है, इतने आपके जानवर आपके पास मिल जाते हैं हमेशा? बिल्कुल मिलते हैं हमें से। ऑर्डर पर मारते